हेलो एंड वेलकम टू परम क्योर। आज हम सर्दी लगने पर स्नीजिंग या रनिंग नोज़, बहुत सारी छींकें आना या ठंड लगने पर हम पहले उसके शुरुआती लक्षण आते ही हम क्या इलाज कर सकते हैं उसके बारे में आपको एक बहुत ही सिंपल रेमेडी बताएंगे। इसके लिए आपने अपना थंब लेना है इस तरह से, और थंब के बिल्कुल बीचों बीच जो उभरा हुआ हिस्सा होता है उस पर आपने इस तरह से रेड स्केच पेन लेके इस तरह से मार्किंग कर देनी है। इससे आपको बहुत जल्दी आपके रनिंग नोज़ और स्नीजिंग से आपको राहत मिल जाएगी। थैंक यू।